और ये देखिए, ये चौथा गोल चक्कर है। इसके साथ ये लेफ्ट साइड पे सारा एरिया पानी में डूब चुका है। आगे 5वां गोल चक्कर है। इससे आगे के ब्लॉक्स में आपको पानी ही पानी नजर आएगा। ये कभी एक सोसाइटी का पुरसकून इलाका हुआ करता था। पांचवां गोल चक्कर, और ये एक पुरसकून इलाका। लेकिन अभी ये कुछ ज्यादा पुरसकून हो चुका है, क्योंकि अब इसमें इंसान भी नहीं है, सन्नाटे हैं। खाली करवा दिया गया इस पूरे इलाके को। और सामने आप अगर आगे दूर देखें तो आपको दरिया भी नजर आएगा। और खैर दरिया ही है ये सब, दरिया और सोसाइटी सब एक। दरिया आ गया अपनी जगह लेने वापस। ये जनाब हम 5वें गोल चक्कर की तरफ वापस जा रहे हैं। और ये देखिए, करोड़ों के घर खाली, करोड़ों लगा के लोग होटलों में रह रहे हैं। और ये जनाब वापस आपको ये सामने नजर आ रहा है 3रा गोल चक्कर, मस्जिद वाला। और ये हम वापस